So how are you feeling, Sanu? I'm feeling very excited. Excited and afraid also, right? No, now I'm not feeling that much. हे हे चलो ना ढूंढे शहर एक नया, जहाँ मुस्कुराहटें बिखरी, जहाँ से गम का मौसम गया, जहाँ मीठी बातें हर एक अजनबी से हों, भूले हम भी जो सारी फिक्रें, लम्हा लम्हा खुशियाँ बिखरे, इधर उधर और यहाँ वहाँ, जाए वही दिल कहे जहाँ, बेबे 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 हम धड़कने, दिल जैसे धड़के धड़कने दो, तू है कोई अजनबी, शोला जो भड़के। So Very much excited. very much excited. हम बहुत राइड कर चुके हैं. Because of some technical issue, we cannot shoot all the area. But everyone seems happy and now. यहाँ पे 3 लोग हैं जिनको तैरना नहीं आता है. Still they are feeling very much comfortable. Bhaiya is very much supportive and they allow us to shoot. Thank you so much for that. एक बार मैं ये चप्पू है हमारा. हम रिलैक्स कर रहे हैं. जब फॉरवर्ड मार्च करना होता है तो हमें लाइक सबको पीछे की तरह चप्पू ढकेलना होता है सो दैट वी कैन मूव फॉरवर्ड. नाउ दिस इज़ अ रिलैक्स पोजीशन. सचिन इज़ डूइंग लाइक दैट और साइनु इज सेइंग इट इज़ वेरी एडवेंचरस. स्नेहा इज लुकिंग बिट अनकम्फर्टेबल आई गेस.